आज की वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं क्लास 10th का चैप्टर, क्लास 10th की पोयम जिसका नाम है फॉकॉकॉ अगर मैं exact Hindi translation बताऊं तो इसका मतलब हो दूंद जो सर्दियों के टाइम पे होती है कोहरा भी जिसे हम कहते हैं तो उसके उपर यह पोयम है और hardly 5-7 lines की पोयम में ज्यादा बड़ी भी नहीं है फॉर्दर डिले ना करते हुए अपने सामने अपनी NCRT खोलो मैं भी NCRT से एक् काल सेंडबोग ने लिखी है पोयेट का नाम हमेशा याद कर लिया करो विद करेक्ट स्पेलिंग्स वनमार्क की आर्टेसी में आता ही आता है कुछ भी नहीं है अगर 4-5-12 पे पोयम पढ़ोगे तो आपको लर्न भी हो जाएगी अब इसकी explanation पे आते हैं पढ़ना शुरू करते हैं तो fog comes on little cat feet, fog जो है वो cat के feet पे आ रही है यहाँ पे जो है poet fog के arrival का बता रहा है कि fog इतनी silently आती है कि किसी को पता भी नहीं चल पाता कि fog आ रही है It sits looking over harbor in the city और city में जो fog होती है और जो village में fog होती है उसमें बहुत जादा difference होता है तो जब city में आती है, harbor में आती है, बहुत silently आती है, on silent haunches and then moves on अराम से आती है और चली जाती है लेकिन fog जितनी आराम से आती है, कितनी बार उसी के वज़े से destruction भी होती है, आपने देखा होगा fog की वज़े से accidents विगेरा बहुत जादा हो जाते है, visibility low हो जाती है तो poet जो है, इसमें बस एक natural phenomena, जो fog है, जो धुन्द है, जो kora है उसको explain करने की कोशिश कर रहा है, कि fog आराम से आती है, लेकिन कभी कबार destruction के साथ जाती है शहर और गाउं की fog में फरक होता है, और fog जो है, उससे काफी ज़दा accidents हो सकते है और fog जो है, एक natural phenomena है, एक बहुती naturally occurring चीज है और कुछ है नहीं इस poem में, I mean six lines की poem है और यही explain करने की कोशिश करी गया, और इसमें कुछ rocket science नहीं है पिर भी आप लोगों को कर समझ आई हो, तो में को जरूर बताना comment section में ना समझ आई हो, तो भी बताना The fog comes on little cat feet, it sits looking over harbor and city on silent honches and then moves on by Karl Sandberg मैं मिलती हूँ आपके साथ एक next video के साथ, तब तक के लिए Goodbye